वेलकम टू हैंड टू हार्ट। सबसे पहले तो आपने हैंड टू हार्ट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि आपको मेरी रेसिपी जल्दी पता चल जाए। आज बनाएंगे हम मंचूरियन दाबेली, जिसके लिए लेंगे एक पैन में ऑयल करीब 2 चम्मच, डालेंगे ऑनियन, 1-2 मिनट हम फ्राई करेंगे ऑनियन को, फिर डालेंगे कैप्सिकम, अब डालेंगे कैबेज, सब अच्छी तरह से हिलाइए। अब डालेंगे हम पेस्ट जिंजर और गार्लिक की, फिर डालेंगे सोया सॉस और विनेगर, रेड चिली सॉस, सब अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब डालेंगे केचप, थोड़ा स्वीटनेस भी आ जाएगी और टेस्ट भी आएगा। अब डालेंगे मंचूरियन, जो कि मैंने हाफ काट लिए है। सब अच्छे से मिक्स करके 1-2 मिनट रहने दीजिए। ये हो गई हमारी फिलिंग तैयार। अब बनाएंगे हम दाबेली, जिसके लिए लेंगे बटर और उस पर पाव रखेंगे। दोनों तरफ बटर लगा के हम सेक लेंगे पाव को। अब लगाएंगे शेजवान चटनी। अगर आपको स्पाइसी ज़्यादा चाहिए तो आप ज़्यादा चटनी लगाइए। अब हमने जो फिलिंग बनाया है वो हम फिल करेंगे इसमें। ये फ्राइड नूडल्स है, नूडल्स को उबाल के फिर फ्राई कर लीजिए। ये ऊपर रखेंगे हम। ये है सींग, दाबेली इंडियन हो या चाइनीज़, सींग तो चाहिए। प्याज थोड़ी सी, केचप दूसरे पार्ट में लगा दीजिए, अपने हिसाब से कम ज़्यादा करिए। ये हो गई दाबेली तैयार हमारी। केचप के साथ सर्व कीजिए। थैंक यू।